नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में। मैं हूं शेफ गिरीश दुबे और आज की रेसिपी शेयर करेंगे तंदूरी मोमोज़ की। और तंदूरी मोमोज़ बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, उससे पहले कि आप लोगों को मैं लिंक दे दूंगा पनीर टिक्का अंगारे की। उसमें जाकर आप मसाला चेक कर सकते हैं कैसे बनाया, और आलू टिक्का की, दोनों की लिंक आप लोगों को मिल जाएगी, जाके चेक कर लीजिएगा मसाले की रेसिपी। तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में। मैं हूं शेफ गिरीश दुबे। आज की रेसिपी शेयर करेंगे आप लोगों के साथ में तंदूरी मोमोज़ की। हम बनाएंगे तंदूरी मोमोज़। तो सबसे पहले हम जो तंदूरी मोमो डो लगा लेते हैं, मैदा लगा लेते हैं मोमोज़ बनाने के लिए। हमने 200 ग्राम मैदा लिया है और इसमें कुनकुना पानी डालना है, गर्म पानी डालना है, ठंडा पानी नहीं डालना है। और 1 टेबल टी स्पून इसमें हमें 1 टीस्पून ऑयल डाला हमने 200 ग्राम में। और इसका अच्छे से मालिश करेंगे, अच्छे से इसको हम मालिश कर रहेंगे। और इस तरीके से काफ़ी देर तक करना है ताकि बढ़िया सॉफ्ट हो जाए। हमारा जो मैदा रखा डो लगाया हमने सॉफ्ट होना चाहिए। गर्म पानी लेना है, आप लोगों को फिर से बता रहा हूँ, गर्म पानी लेना है जिसमें आप उंगली डालें वो जले नहीं, आपकी उंगली नहीं जले, इतना गर्म लेना है। और ये हमारा डो कंप्लीट। इस तरीके से हम डो लगा लेंगे। अच्छे से मालिश ज़रूर करना है। इसको थोड़ी देर के लिए कपड़े में पैक करके हम रख देंगे ताकि ये अच्छे से, जो कि हो सके आधा घंटे 15 मिनट के लिए कम से कम कपड़े में छोड़ देंगे। और ये हमने पनीर टिक्का इसमें शिमला मिर्च, टमाटो, कैप्सिकम है जो कि हमने सारे चॉप कर लिया, और पनीर को भी हमने बारीक बारीक काट लिया है। तंदूरी मोमोज बनाने के लिए तंदूरी पनीर पनीर टिक्का मोमोज बनाएंगे। तो तंदूरी पनीर टिक्का मोमोज बनाने के लिए ये देखिए, हमने जो टिक्का है उसको हमने फाइन चॉप कर लिया, और जो कि हमने जो सलाद होती है उसके साथ में वो भी हमने काट ली, जो साथ में प्याज टमाटर हमने सेके हुए थे, और ये मसाले में मिक्स कर दिया। पनीर हमारा जो कि इसमें है टिक्का है करीब 150 ग्राम, और जो सब्जियां हैं वो हैं करीब 100 ग्राम। तीनों मिक्स करके, और इसमें हल्का सा नमक डाला हमने, धनिया डाला, थोड़ा सा चाट मसाला, और लेमन 1 पीस निचोड़ेंगे, ये देखिए। और थोड़ा सा इसमें हमने रेड चिली पाउडर, कि ऑलरेडी टिक्के में होता है, लेकिन जब हमका पनीर हल्का फीका लगता है, ऊपर ऊपर रहता है। और ये हमने रेड चिली पाउडर डाला 5 से 7 ग्राम, हाफ टी स्पून इसमें हमने चाट मसाला डाला, और ये हमारा मसाला रेडी। और इस तरीके से हम पट्टे बेल लेंगे इसके, जो कि हम रोटी जैसे बना लेंगे इसको, छोटी छोटी जैसे पूड़ी बनाते हैं ऐसे बना लेंगे रोटी इसकी। और इस तरीके से इसको हम फोल्ड करेंगे, ये देखिए ऐसे फोल्ड करना है। तंदूरी मोमोज, पनीर टिक्का तंदूरी मोमोज, ये देखिए। और आपको फिर से दिखाता हूँ, ये देखिए इस तरीके से बनाना है। आप फिर जैसे फोल्डिंग करना चाहते हैं वैसे कर लीजिए, और आप लोगों को काफ़ी फोल्डिंग दिखाऊंगा मैं इसमें, ये देखिए। तो इस तरीके से आप लोग बना सकते हैं। और ये देखिए इस तरीके से हमें बना लेना है। ये पहले इस हाथ से, फिर उसको उधर से दबाना है। ये देखिए क्लियर हो रहा होगा आप लोगों को, एकदम क्लियर हो गया होगा अब तो, कि किस तरीके से हमें इसकी फोल्डिंग करना है। तो इस बात पर लाइक तो बनता है। ये देखिए इस तरीके से आपको फोल्ड कर लेना है। चलिए हम फ्राई कर लेते हैं। मोमोज हमारा कंप्लीट, इसको हम फ्राई करेंगे। ये फ्राई हो गया, ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। और ये कैप्सिकम टमाटो तंदूरी मोमोज है तो ये तो ज़रूरी है। और ये मोमोज हमने गला दिए, इसमें डाल दिए। ज़्यादा देर डाल के नहीं रखना है, तुरंत इसको गया उसमें डालना है मसाले में, और तुरंत सरिया में लगाना है। और ये हमने पहले कैप्सिकम लगाया, फिर
ये देखिए, और प्याज 1 पीस, और मोमोज लगाएंगे। खड़ा लगाना है, ये देखिए इस जैसे लगाना है खड़ा, ये देखिए, ताकि हमारा मोमोज तंदूर में ना गिरे। ये देखिए, और इस तरीके से मोमोज को लगाना है, खड़ा लगाना, सीधा, जैसा भुट्टा होता है ना इस तरीके से सीधा लगाना। और 1 पीस हम ऑनियन या टमाटो जो भी हम वो लगा देंगे इसमें। और ये देखिए, तो आपको इस तरीके से लगाना है। ये देखिए, आप लोग क्लियर देख लेना, ना तो अगर आप इसको आपको, और गरम गरम खाना है तुरंत, और इसको ज़्यादा देर रखना नहीं है। और ये देखिए, हमारा मोमोज इस तरीके से हम लगा लेंगे, ये देखिए, और इसको, ये देखिए हमारा मोमोज इस तरीके से सरिया में लाकर, और अब हम तंदूर में डाल देंगे। और आप लोगों को बताया कि आप माइक्रो ओवन में, बाटी ओवन में, किसी में भी आप लगा सकते हो। हल्का सा मैंने बटर डाला, सिक गया है, बस 2 मिनट और सेकेंगे। हल्का सा बटर डाल दिया, तंदूरी मोमोज। और आप लोग इस तरीके से बना सकते हैं। और चलिए हम निकाल लेते हैं। तो इस तरीके से हम इसको चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, ग्रीन चटनी के साथ। तो इस तरीके से हम मोमोज बना लेंगे। तो हमारी रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक कर देना, और कमेंट करके जरूर, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। जब भी हम वीडियो डालेंगे तो आप लोगों को अपडेट मिल जाएगा। और आप लोगों को लिंक दे दूंगा सेव भाजी की, 5 प्रकार की ग्रेवी, और अब मोमोज के हमने वीडियो डाले वो दे देंगे। और ये हमने लगन का वीडियो डाला है, जिसमें अगर उसमें खाना बनाते आप लोग तो बड़ा स्वादिष्ट खाना बनता है। थैंक यू, धन्यवाद।